हंसते चेहरों की उदासियां कहां पढ़ पाता है कोई। दुनिया को तो नजर आता है कि इसकी जिंदगी में क्या कमी है भाई, इसके पास तो सब कुछ अच्छा है। पहले मैंने उदासियों के बारे में सिर्फ सुना था, अब जब खुद पे बीत रही है तो नजर आ रही है मुस्कुराते चेहरों की उदास आंखें। फर्क बस ये है कि पहले मैं भीड़ के उस तरफ था और अब भीड़ मेरी तरफ देखती है।